السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفعنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. عزيز طلبة، بفضل الله وبعون جل وعلا آج ہمارے پاس مشکات المصابیح کے سلسلہ دروس کا 34واں سبق ہے، ایپیسوڈ نمبر 34. اور بفضل اللہ ہمارے ہاں جو زیر مطالعہ احادیث ہیں وہ 3165 سے 3174 تک انشاءاللہ ہم مطالعہ کریں گے. کتاب نکاح کے ضمن میں یہ ابواب ہیں اور ابواب کے تحت فصول آ رہی ہیں. باتیں ہیں، آج کی پہلی حدیث ہمارے پاس ہے 3165، براہ راست کتاب سے پڑھیں گے کہ وہ حدیث جو ہے وہ کہ راوی کون ہے اور کون سی حدیث ہے. اس کا موضوع آپ جانتے ہی ہیں کہ باب المحرمات ہم نے یہ شروع کیا تھا. باب المحرمات یعنی جو کہ آدمی پر حرام ہے رشتے، یا کس طرح حرمت ثابت ہوتی ہے آدمی کے لیے ایک رشتے کے بارے میں، تعلق کے سلسلے میں. تو بڑا جو ذریعہ ہے وہ تو ہے نسب، یعنی دودھ پلانا، یا تو حسب نسب ہے یا دودھ پلانا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یحرم من الرضاعۃ ما یحرم من النسب او من الولادہ. تو اس سلسلے میں پھر یہ بہت ضروری ہے کہ یہ پہچاننا، جاننا کہ دودھ کس طرح پیے گا تو حرمت ثابت ہوگی، یا کتنی بار پیے گا، یا کس ایج میں پیے گا، یا پلانے والی جو ہے اس کی نیت ارادہ کا عمل دخل ہے یا نہیں، یا بغیر ارادے عمل کے ہی وہ رضاعت ثابت ہو جائے گی. تو یہ ساری چیزیں انشاءاللہ ان ڈیٹیل تو آپ پڑھیں گے آگے فقہ الحدیث میں بھی، لیکن یہاں ہم صرف ان حدیث کا صرف ترجمہ کرنے پر اکتفا کریں گے. یہ ہلکا پھلکا وہ مسئلہ یا حکم وہ بھی انشاءاللہ بتا دیں گے جو کہ کلیئر واضح ہے. باقی اختلافات اور حکمتیں یہ ساری ڈیٹیل انشاءاللہ پڑھیں گے. پہلی تیس وفی روایت عائشہ تھا آج کی، جو ہے وہ عائشہ رضی اللہ عنہ کی روایت میں یہ الفاظ ہیں، قال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تحرم المسۃ والمسطان، جب کہ اوپر کی حدیث میں تھا کہ ایک بار یا دو بار کا دودھ پلانا حرمت ثابت نہیں کرتا. اوپر حدیث میں بلکہ شو بھی کر دیتا ہوں، یہ حدیث ہے ام فضل رضی اللہ عنہ سے، قالت کہتی ہیں ان نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تحرم الرضعۃ وبالرضعتان، کہ ایک بار یا دو بار دودھ پلانے سے حرمت ثابت نہیں ہوتی. یہ اب دوسری حدیث جو ہے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، اس کے الفاظ یہ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تحرم المسۃ والمسطان، الفاظ مختلف ہیں، کہ ایک مرتبہ اور دو مرتبہ دودھ چوسنے سے حرمت واقع نہیں ہوتی. یعنی لا تحرم نہیں حرام قرار دیتا ایک بار چوسنا، والمسطان اور دو بار چوسنا. تو یہ بھی بات واضح ہے کہ یہ جو حرمت ثابت ہوگی وہ براہ راست جو اپنا عورت کی چھاتی ہے اس سے پینا یہ ضروری ہے. اب دیکھو نا، کوئی کسی کو عورت جو ہے وہ، جیسا کہ یورپ میں خاص طور پہ باقاعدہ یہ دودھ اس طرح کا بکتا ہے، خواتین جو ہیں وہ دودھ نکال کے اپنا دیتی ہیں اور وہ پیسے بھی وصول کرتی ہیں، اور وہ دودھ جو ہے وہ آگے جاتا ہے اور وہ لوگ پیتے ہیں، بڑے بھی پیتے ہیں، بچے بھی پیتے ہیں. تو ایک یہ صورت ہے، ایک صورت ہے حرمت ثابت کرنے کے لیے باقاعدہ اہتمام کہ عورت چاہے بھی کہ میری حرمت میں اس کو اپنا رضائی بیٹا بنا لوں یا بیٹی بنا لوں، اور وہ اس کو اپنی چھاتی سے لگا کر دودھ پلائے خود. تو ایسی صورت میں کتنی بار یا کتنی مقدار میں، یہ مسئلہ رہ جاتا ہے. لا تحرم المسۃ والمسطان، ایک مرتبہ کا چوسنا اور دو مرتبہ کا چوسنا یہ حرمت ثابت نہیں کرے گا، تو یہ کافی نہیں ہے. تو بہرحال حرمت کے لیے پھر اور حکم ہے آگے، وہ آ رہا ہے انشاءاللہ ذکر ہوتا ہے. تو
इस हदीस के जिमन में पांच बार चूसने से रजाअत साबित होती है, जैसा कि आगे आएगा। सहाबा कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन की एक जमात और ताबईन इज़ाम और उलमाए अहले हदीस, हत्ता के सैयदना अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से भी यही बात मनकूल है, पांच बार चूस कर पीने से दूध जो है औरत की छाती से वो रात को साबित करता है। अच्छा जी, जमहूर अहले इल्म ज्यादातर और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह के मुताबिक मुद्दत रजात में कलील व कसीर सबसे हुरमत साबित हो जाती है। वो कहते हैं कि मुद्दत रजात यानी दो साल के अंदर अंदर, दो साल के बाद उनके नज़दीक तो हुरमत वाला मामला ही नहीं है। वो कहते हैं कि दो साल के अंदर अंदर जो कि टाइम है, बल वालिदा तो युर्दिना औलादहुन्ना हौलैन कामिलैन, बच्चे की पैदाइश से दो साल की उम्र तक के दरमियान दरमियान अगर औरत किसी को दूध पिला दे तो खा वो थोड़ा पिलाए या ज्यादा पिलाए, ये उसके लिए उर्मत साबित हो जाएगी। ये जमहूर इल्म और इमाम अबू हनीफा वगैरह का ये ख्याल है रहमहुल्ला। उनके नजदीक यह कि बस पेट में, बच्चे के पेट में दूध चला जाए बस, जैसे भी जाए। और फिर उनके उनके नजदीक ये भी हो सकता है कि माँ अपना दूध निकाल कर पिला दे बच्चे को, तो ये भी मशीन वगैरह के जरिए। तो मजीद मतलब इसकी जो डिटेल है इंशाल्लाह पढ़ेंगे, बहुत ज्यादा चीजें हैं जो कि इस सिलसिले में काबिले गौर हैं, खासतौर पर नए कुछ मसाइल सामने आते हैं, नए जो दौर है उस सिलसिले में कई मसाइल एक जो उस वक्त दौर से हटकर हैं। तो हम इसी पर इक्तफा करते हैं, बस जो बड़ी बात थी वो मैंने बता दी आपको। वाफी उखरा लिउम्मे अल-फ़ज़्ल, उम्मे फ़ज़्ल की ऊपर एक रवायत आई है ना, ला तुहर्रिमु रज़ा तो वर्रज़तान, और उम्मे फ़ज़्ल की एक और रवायत में वाफी उखरा लिउम्मे अल-फ़ज़्ल रज़ी अल्लाह अन्हा क़ाला कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला तुहर्रिमु अल-इम्लाजतु वल-इम्लाजताने हाजी रिवायत मुस्लिम। ये तीनों रिवायतें जो ऊपर हुई हैं, ये तीसरी और दो पहली ये इमाम मुस्लिम ने रिवायत की हैं, सही हैं। ला तुहर्रिमु अल-इम्लाजतु वल-इम्लाजतान, कि एक या दो मरतबा दूध पीने से या दूध पीना हुरमत को साबित नहीं करता। ला तुहर्रिमु नहीं हुरमत साबित करता, नई रिश्ता हराम ठहराता। अल इमलाजतु वल इमलाजतान, एक बार दूध पिलाना या दो बार दूध पिलाना या पीने पीने से, तीनों रिवायात जो हैं ये इमाम मुस्लिम ने रिवायत की हैं। और इसको अंडरलाइन कीजिए, ला तुहर्रिमु अल इमलाजतु वल इमलाजतान, एक या दो मरतबा दूध पीने से हुरमत वाकई नहीं होती। अच्छा जी, आगे दीस है नेक्स्ट हमारे पास। हाँ जी, आप देख रही हैं कि 3167 आयशा रजी अल्लाह अन्हा से ये मारूफ हदीस है, और नस्ख के बाब में भी इसको जिक्र किया जाता है कि नस्ख की कई सूरतें हैं। एक नस्ख वो है कि नस्ख होता है, एक हुक्म आता है, दूसरा वो ख़त्म हो जाता है पहला, और दूसरा उसकी जगह आ जाता है, उसकी तलावत भी होती है, उसका हुक्म भी बाकी रहता है कुरान मजीद में। और एक नस्ख वो होता है कि वो हुक्म जो है वो तो रहता है, तलावत ख़त्म हो जाती है, और एक ऐसा नस्ख है कि तलावत भी ख़त्म हो जाती है और हुक्म भी, ठीक हो गया। सारी सूरतें नस्ख की हैं। आयशा रजी अल्लाह ना बयान करती हैं, मैंने आयशा रजी अल्लाह ना कालत, वो कहती हैं काना फी मा उन्ज़िला मिनल कुरान, अल्लाहु अकबर, कुरान मजीद में ये हुक्म नाजल हुआ था। अब अल्फाज गौर से सुनिएगा, कालत कहती हैं काना फी मा उन्ज़िला मिनल कुरान, कुरान मजीद में ये हुक्म नाजल हुआ था। क्या मतलब कि बाकायदा जिब्रील रूह अलमीन लेके आए थे अल्लाह की तरफ से ये आयात, ये आयत अशरु रदातिन मालूमातिन युहर्रिमना, अशरु रदातिन मालूमातिन युहर्रिमना, कि दस बार दूध पीना, दस मरतबा दूध पीना
मालूमातिन, ठीक है जी, मुयहर्रम ना, उससे जो है ना हुरमत वाकई होती है, वो यानी हुरमत साबित करती है। अशरु रदातिन मालूमातिन, मालूम मुतय्यन वाजह क्लियर, 10 बार दूध पीना ये हुरमत साबित करता है, 10 बार। यहाँ 10 बार का जिक्र है, ये कुरान में पहला हुक्म था जो बाकायदा ये आयत उतरी थी। थुम्मा नुसिखना बिखम्स मालूमातिन, हाँ जी, सुम्मा फिर नुसिखना, ये मंसूख कर दिया गया, बेखम्स मालूमातिन, 5 मालूम रजात से, 5 मालूम रजात से ये पहला हुक्म 10 वाला मंसूख कर दिया गया। फतुवुफिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहिया फी मा युकरा मिन अल कुरान, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फौत हुए तो उस वक़्त भी ये जो 5 रजात वाली जो आयत है ये या हुक्म ये कुरान में पढ़ा जाता था। वहिया फी मा युकरा मिन अल कुरान, तो अब देखिए पहले हुक्म नाजिल हुआ कुरान मजीद में ही, फिर वो आयत भी ख़त्म हुई और हुक्म भी ख़त्म हुआ, फिर उसकी जगह एक नया हुक्म आया यानी वो 5 वाला जिसने पहली 10 वाले को मंसूख कर दिया, और अब 5 मरतबा जो दूध पिलाएगी और खातून बच्चे की तो हुरमत साबित होगी रजात। और वो उसी तरह कुरान में पढ़ता जाता रहा जिस सदूसा कुरान की आयात पढ़ी जाती थी। ये हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की हदीस है और इमाम मुस्लिम ने रिवायत की है, लेकिन ये भी आज कुरान मजीद में नहीं। तो इसका मतलब यह हुआ कि बिल्कुल आखिर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के बिल्कुल आखिरी दिनों में, आखिरी वक्त में ये मंसूख हुई होंगी, कि जिससे बाज़ों को पता चल सका और बाज़ों को पता नहीं चला। आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तो घर की थी अहलिया, और शब और रोज़ कुरान उनकी मौजूदगी में उतरता था, और वो फिर बड़ी जाहिदा फकीहा आलिमा हर एतबार से वो माशाल्लाह थी, हर वक्त हमा वक्त आपके पास साथ रहने वाली, ख़ास तौर पर औरतों के जो मसाइल थे उनको वो बहुत ज़्यादा खूब समझती और इलम हासिल करती इल्मे वही से, और वो बयान भी करती थी। तो वो उनकी ये शहादत मोतबर होगी, फीमा युकरा मिनल कुरान, वो कहती हैं कि 5 रक्तों वाली 5 रजात वाली आयत भी कुरान मजीद में पढ़ी जाती थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक़्त में। तो वो आखिरी दौर था, आप फौत हो गए, तो उसी वक्त कुछ देर पहले वो भी आयत जो है ख़त्म हो चुकी होगी लेकिन हुक्म बाकी था। तो नस्ख की एक शक्ल ये है कि आयत यानी तलावत ख़त्म हो जाए और हुक्म बाकी रहे, जैसा कि वो जो रजम वाली आयत है उसका भी यही मामला है कि रजम वाली आयत कुरान में मौजूद थी जो कि उसकी तलावत जो है वो ख़त्म हो गई और उसका हुक्म अभी बाकी है कि शादीशुदा को रजम कर दो। ठीक हो गया जी, अल्लाह अकबर। तो अजीज साहबा ये बादरा गौर से देखनी है और समझनी है, इसमें हाँ जी अहनाफ का रद्द है, इस हदीस में अहनाफ जो है वो उनका ये रद्द है, क्योंकि कुरान मजीद से ही 5 बार से कम में हुरमत नहीं होती, ये कुरान मजीद से साबित हो गया, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की शहादत है। तो बाद आयात की तलावत मनसूख और हुक्म बाकी, जैसे रजम की आयत का मैंने हवाला दिया है, आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा का कौल या कहना कि खम्स रदात की किरात आखिर वक़्त में मनसूख हो गई थी, किसी को पता चल सका और किसी को मालूम ना हो सका, यानी 5 रदात की सिर्फ किरात ना कि उसका हुक्म, इमाम बगवी रहमतुल्लाह के कौल के मुताबिक फिर सब ने इस पर इजमा कर लिया कि इनकी तलावत नहीं होनी चाहिए। आयत तो आज भी मौजूद होगी और है, लेकिन उसकी तलावत जो है वो इस पर इजमा है कि वो तलावत नहीं होगी, लेकिन हुक्म वही बाकी है। अच्छा जी, तो इससे मालूम हुआ कि 5 बार जो औरत आप बच्चे को दूध पिलाए तो उसमें कोई शक नहीं कि वो रजा साबित हो जाएगी। अच्छा जी, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी अगली रवायत है, अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाखल अलैहा, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास आए घर में,
वाइंदा राजुलुन, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी था आपके साथ ही, बकान्ना उकारे हजाले का ना वाइंदा राजुलुन, और आयशा रजी अल्लाह अन्हा के पास एक आदमी मौजूद था। इस वक्त अल्लाह के नबी आए गुजरा आयशा रजी अल्लाह अन्हा में, आयशा रजी अल्लाह अन्हा के घर में, तो उस वक्त आयशा रजी अल्लाह अन्हा के पास एक आदमी था। बकान्ना उकारे हजाले, तो गोया के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको नापसंद जाना, उसकी मौजूदगी जो है वो आदमी की इस तरह घर में जो था। वकालत, तो आयशा रजी अल्लाह अन्हा ने फौरन फरमाया, इन्ना वखी, ये मेरा भाई है, अल्लाह के रसूल ये मेरा भाई है। फकाल अंजुर ना मिन इख्वानिकुन्ना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया कि अंजुर ना, देखिए जरा, अच्छे अंदाज से देखिए, अच्छी तरह देखिए कि मिन इख्वानिकुन्ना, कि तुम्हारे भाइयों में से कौन तुम्हारा भाई है, ये अच्छी तरह जरा तहकीक करके बात कहिए। फइन्नमर रज़ातु मिनल मजाअ, क्योंकि रज़ात जो है, क्योंकि मुराद रज़ाई भाई था ना आयशा रजी अल्लाह का, वरना अल्लाह के रसूल उसको जानते होते, अबू बकर सदीक के कोई और बच्चे होते तो उनमें से अब्दुर्रहमान थे और दूसरे भी थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो पता था उनका, लेकिन ये कोई और थे, पहली बार आपने देखा होगा, तो आपने ये बात कह दी, तो हज़रत आयशा ने फरमाया ये मेरे रज़ाई भाई हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस बारे में ज़रा तहकीक कर लिया कीजिए के रज़ाई भाई जो होता है वो, या रज़ात जो साबित होती है, फ़इन्नमा रज़ातु मिनल मजाअ, वो रज़ात तो सिर्फ भूख मिटने से साबित होती है। हाँ जी, दूध, यानी मतलब ये था कि बच्चा छोटा हो और छोटे छोटे बच्चे को दूध पिलाया जाए, और इस हाल में कि वो अपना शिकम सैर हो जाए, यानी उसका पेट भर जाए, अच्छी तरह उसकी भूख मिट जाए, तो फिर ये मामला होगा कि वो आपका रजाई बेटा बने। ये नहीं है कि एक बार मुंह में लगा लिया उसको, और या दो दफा लगा लिया, जैसा कि मस्सा वल मस्सतान, तो ये इससे साबित नहीं होता, बल्कि ये देख लेना कि बच्चा छोटा हो और माँ की छाती से वो दूध पिए, यानी दो साल के अंदर अंदर मुराद, लेकिन इस हदीस में तो बहरहाल इसकी कैद नहीं है दो साल वाली, लेकिन कुरान मजीद में सराहत है, जैसे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह का कहना है। तो बहरहाल रज़ा तो सिर्फ, इन्नम रज़ा तो मिनल मजाअ, दूध के भूख दूर करने के लिए पिलाया गया हो दूध, तो वो है जो कि रज़ा को साबित करता है, कि बच्चे को छोटी उम्र में भूख लगी हो और वो किसी औरत का दूध पी ले तो उसकी भूख मिट जाए। बाज रवायात में आगे और ये अभी आ रहा है कि जो छाती है उसकी, उसकी जो अपना है औरत की, उससे दूध आए और बच्चे की अंतड़ियां फूल जाएं, यानी उसका पेट भर जाए। अच्छा जी, बहरहाल ये हदीस जमहूर अहले इल्म अज़ीज़ तलबा की ये दलील की ये हदीस दलील है, जैसा कि मैंने बात कही कि बड़े बालग की रज़ात दुरुस्त नहीं। वो कहते हैं कि बड़ा आदमी जो है अगर वो दूध पी ले किसी का, तो वो रज़ाई बेटा नहीं बनेगा। ये दो साल के अंदर अंदर की उम्र तक अगर कोई किसी को पिला दे दूध, तो फिर रज़ात साबित होती है। ये जमहूर और फोका अहनाफ का ये मौकफ है, और ये हदीस भी उनके बज़ाहिर उससे वो दलील लेते हैं। मगर अहले हदीस का जवाब है कि हदीस, इस हदीस में मुराद वो रज़ात है जिससे निकाह की हुरमत साबित हो जाए, वो बेशक दो बरस के बाद नहीं है। उलमाए हदीस जो इख्तलाफ करते हैं ना कि बाद में भी रज़ात साबित हो सकती है, तो वो कहते हैं कि ये जो पहली रज़ात है, ये दो साल की कैद, ये हम जो कहते हैं या जो कुरान में आया है या हदीस में, वो रज़ात वो है कि जो निकाह की हुरमत को साबित करे, यानी निकाह नहीं हो सकता जिसने दो साल की उम्र के अंदर अंदर पी लिया, तो वो आदमी रज़ाई बेटा बन जाएगा और उससे दूसरे भी सारे रिश्ते हराम हो जाएंगे जो नस्ब की वजह से होते हैं। तो फिर ये जो बाद में दो साल के बाद जवानी में भी, बल्कि एक वाक़या भी जो आता है बड़ा मारूफ है, तो उसका भी जिक्र आएगा इंशाल्लाह,
उन्होंने दूध पिला दिया तो ताकि वो आता जाता रहे घर में खादम, उससे पर्दा नहीं होगा। तो उलमाए हदीस का मौकफ ये है कि ये 2 साल के बाद जो दूध पिलाया जाएगा वो निकाह की हुरमत को साबित नहीं करेगा, बल्कि वो सिर्फ औरत से अकेली औरत आना जाना उसके पास, या उसका मतलब उससे पर्दा ना होना, ये सिर्फ उससे मतलब जो है रुकावट वो ख़त्म करेगा या हो जाएगी, ताकि उसके लिए आसानी हो और औरत के लिए भी आसानी हो। तो वो सिर्फ पर्दे को ख़त्म करने के लिए वो जो बड़े की रजात है वो रजात है, बाकी निकाह के लिए जो है वो रजात नहीं है वो। अच्छा जी, मर्द का आना जाना और इससे पर्दा जरूरी ना हो, इसके लिए ये है। तो ये इस तरह अहादीस में तत्बीक भी हो जाती है, अहादीस जो है वो जो एक दूसरे के बिलमुकाबल हैं, 2 साल वाली और फिर ये वाकया, इनको फिर इस तरह जमा किया जा सकता है। और ये उलमाए हदीस की अच्छी तौजीह है कि जहाँ ये जिक्र है कि 2 साल याम यानी रजात जो है साबित होने से मुराद 2 साल वाली रजात, 2 साल के अंदर अंदर 2 साल से पहले पहले वो निकाह को हराम कर देती है, वो बिल्कुल ऐसी हो जाता है जैसे कि हकीकी बेटे और बेटियां बहन भाई हैं सारे। लेकिन उसके बाद जो पानी जो दूध पिएगा या औरत पिलाएगी तो वो सिर्फ इसलिए कि मर्द का आना जाना औरत के पास वो जायज हो जाए, और उससे पर्दा जो है वो भी वो अगर नहीं करना चाहती तो नहीं करती, तो कोई हर्ज नहीं है, इजाजत है उसके। अच्छा जी, आगे हमारे पास हदीस है 3169 उकबा इब्न हारिस, अल्लाहु अकबर, वन उकबा इब्न हारिस रजी अल्लाह तआला अन्हु अन्नहु तज़व्वजा इब्नतन लिअबी इहाब इब्न अज़ीज़, बड़ी मारूफ हदीस है ये भी और सही बुखारी की है, सही हदीस है। उकबा बिन हारिस रजी अल्लाह तआला अन्हु से, ये सहाबी हैं, से मरवी है कि अन्नहु तज़व्वजा इब्नतन लिअबी इहाब इब्न अज़ीज़, कि उन्होंने निकाह करना चाहा अबू इहाब बिन अजीज की बेटी से, अबू इहाब बिन अजीज की बेटी से उन्होंने शादी करना चाही या कर ली, तज़व्वजा कर ली, शादी बकायदा कर ली, रचा ली। फ़ातत इमरातुन, तो एक औरत नागहां एक अचानक औरत एक आ गई, उसने रंग में भंग डाल दिया, क्या फ़ातत इमरातुन एक औरत आ गई, फकाल तो कहने लगी कद अर्दअतु उकबता वल्लती तज़व्वजा बिहा, कि मैंने तो उकबा को भी दूध पिलाया है और जिससे उसने शादी रचाई है उसको भी मैंने दूध पिलाया है। लो जी, वो तो मामला खत्म हो गया थी। लो अपना उकबा को भी मैंने दूध पिलाया है, वल्लती तज़व्वजा बिहा, जिसके साथ उन्होंने शादी की है निकाह किया है उससे को भी मैंने दूध पिलाया है। वकाल ला उकबा, तो उकबा ने उसको ये कहा उस औरत को जिन्होंने शादी की थी, मा आलम अन्ना के कद अर्दा आतेनी, मुझे तो इलम नहीं कि बेशक तूने मुझे तहकीक मुझे दूध पिलाया है, मुझे तो यकीनी इलम नहीं है कि तूने मुझे दूध पिलाया हो, कद अर्दा आतेनी वला अखबरतनी अखबरतनी, और ना ही तूने फिर इसके बारे में मुझे कभी खबर दी है, मैं भी तो यही जवान हुआ हूँ, ना मुझे मालूम है और ना तूने मुझे बताया है, अब मैंने ये निकाह किया है तो तुम आकर ये बात बता कह रही हो, इससे पहले तूने मुझे बताया ही नहीं। तो फ़अरसला इला आले अबी इहाबिन, ये बिल्कुल ना बलद थे उकबा, ना इनके वालिदैन इनको बताया था, ना जहाँ ये शादी कर रहे थे उनको को पता था। फ़अरसला इला आले अबी इहाबिन, तो उन्होंने फिर अब उनको तश्वीश हुई, जाहिर है कि गलत काम ना हो गया हो, तहकीक के लिए उन्होंने फिर क्या किया, फ़अरसला इला अली इला आले अबी इहाब, उन्होंने अबू इहाब वालों की तरफ यानी ख़ानदान की तरफ उन्होंने रजू किया,
उन्होंने पैगाम भेजा या पूछने के लिए, अबू एहाब का जो खानदान था उनके अफराद से पूछने के लिए। फ़ारसला इला आले अबी हाब फसालम, और उनसे पूछा, फ़कालू, तो उन्होंने जवाब दिया, मालिमना अर्दात साहिबतना, उन्होंने भी कह दिया कि हमें कोई इलम नहीं है इस बात का कि इस औरत ने हमारी इस बच्ची को दूध पिलाया हो। अब ये बात जब यहाँ तक पहुंची, फराकिब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबिल मदीना थे, तो वो साहब जो हैं वो जनाब बाकायदा इस काम की तहकीक के लिए, मसला हक पूछने के लिए, शरी मसला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ गए, रवाना हुए सवारी पर सवार होकर मदीना। फराकिब नबी बिल मदीना। अच्छा जी, ताकि मैं पहले पूछूं, फसालहू, और तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल पूछा, फकाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कैफा वकद कीला, तुम इसके साथ किस तरह ताल्लुक जो है वो मर्द बीवी वाला, मर्द जन का जो ताल्लुक आपस में शोहर का और बीवी का होता है, तुम कैसे वो कायम रख सकते हो। आपने फौरन फरमाया, फकाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कैफा, उससे कैसे ही हो सकता है, वकद कीला, और ये कहा भी गया हो कि, और तहकीक ये कहा भी गया है कि उस औरत ने तुमको भी दूध पिलाया है और उसको भी पिलाया है। हाँ जी अजीज साहब, हम ये हदीस पढ़ रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कई फवाकद कीला, ये कैसे मुमकिन है कि तुम उसके साथ ताल्लुक जो है मियाँ बीवी वाला जो है आपस में वो कायम कर सकते हो। वाकद कीला, और ये कहा भी, कह भी दिया, तहकीक ये कहा भी गया है, यानी उस औरत ने ये गवाही भी दे दी है कि मैंने तुम दोनों को दूध पिलाया है। फफारा कहा उकबतु व ना कहा तजन गई रहू, तो तब उकबा जो थे, उकबा सुबहान अल्लाह, ये सहाबी की शान है, उकबा बिन आरस ने दूसरी बात नहीं की, बल्कि वो बाकायदा मदीना गए ही इसलिए इतना लंबा सफर करके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में। उकबा बिन हारिस रजी अल्लाह तआला अन्हु, फौरन उन्होंने उसको अपने से जुदा कर दिया। फफारा कहा उकबा तो व नकहत ज़ौजन गैरहु, तो उस खातून ने फिर किसी और से निकाह कर लिया, ज़ौजन गैरहु। तो अजीज तलबा देखिए, ये वाकया बिल्कुल क्लियर है और हदीस में सही हदीस है, और सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये वाकया है। इसमें एक बात बड़ी अहम है, वो ये कि बाज़ जो कहते हैं ना कि औरत की गवाही भी क्यों है, गवाही मर्द की गवाही के आधी आधी गवाही के बराबर है, तो दो औरतें और एक मर्द तो बराबर होता है। बात ये कि ये हर मामले में नहीं है, बास ऐसे मामले हैं कि जिसमें अकेली औरत खास के मुकाबले में कई मर्द भी आ जाएं, बहुत ज्यादा, तो अकेली औरत जो है उसकी गवाही मुतबर होगी उन मर्दों की निस्बत। तो ये हालात और मुख्तलिफ जो शोबे हैं जिंदगी में, शोबाए हयात, उनमें देखा जाएगा कि किस सिलसिले में। हाँ, बाज मामलात में वाकई मर्द जो है उस के लिए एक मर्द और दो औरतें हैं उनकी गवाही होगी, लेकिन बाज ऐसे खास तौर पर वो मामले जिनका ताल्लुक औरत से है, औरत की जात से, मसलन जो अब पीरियड आते हैं खून के, इस सिलसिले में औरत की ही गवाही काबिले कबूल होगी, किसी मर्द की उसके मुकाबले में गवाही को नहीं रखा जाएगा, मोतबर एतबार नहीं किया जाएगा, क्योंकि वो तो मामला ही वो है जो औरत से ताल्लुक रखता है। इसे बच्चे की विलादत के बारे में, या बच्चे के अंदर पेट में कोई बच्चा है, या इसी तरह अपना जो है हायद यानी पीरियड्स के जो दिन हैं उनके बारे में, तो आप देखिए ये मामला भी खातून से ताल्लुक रखता है। आप उन्होंने सिर्फ ये कह दिया है उस औरत ने कि मैंने पिलाया दोनों को दूध, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई तहकीक नहीं की कि एक औरत है और वो कह रही है, पता नहीं उस वो झूठ ना बोल रही हो, और दूसरी बात यह है कि वो औरत की गवाही भी आधी है, किसी को मर्द को होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, ऐसी कोई बात नहीं। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये सुना और ये फरमा दिया, हस्बुनल्लाह व निमल वकील, उस औरत की बात पर अमल किया गया। आगे है जी हमारे पास हदीस
3117. अच्छा ये हदीस जो हमने पढ़ी है अभी, उकबा जो थे रजी अल्लाह तआला अन्हु, उकबा बिन हारिस, इसके बारे में, तो एक दूसरी रिवायत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया था कि ये कैसे हो सकता है, हालांकि शीर ख्वारगी के बारे गुफ्तगू हुई है, इस औरत को अपने निकाह से छोड़ दे, आपने बकायदा हुक्म दिया कि इस औरत को अपने से अलग कर दे, तब उन्होंने ये अलग किया उसको अपनी अपना, आपने बकायदा ये हुक्म भी दिया सुनकर मामला कि इस औरत को अपने पास ना रखो, फौरन छोड़ दो। ठीक है जी, आगे आते हैं। अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह अन्हु से मरवी रवायत है, अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौमा हुनैनिन बाअथा जैशन इला औतासिन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुनैन के दिन, हुनैन का दिन वही है ना जो ताह वालों के साथ लड़ाई हुई थी, व यौमा हुनैनिन इज अजबतकुम कसरतकुम, तो ये फतह मक्का के फौरन बाद ताह वालों के साथ जो लड़ाई थी उसे यौम हुनैन कहते हैं, बनु हवादन और बनु सकी बड़े जंगजू थे, तो औतास भी वहां ताइफ के करीब एक वादी उसका नाम था, ये यौम हुनैन, हुनैन के दिन बाद जैशन भेजा एक लश्कर जिहाद की गरज से इला औतास, औतास वादी की जानिब, हाँ जी, फलकू अदुवन, तो वो मिले दुश्मन को, यानी दुश्मन का दुश्मन से उनका आमना सामना हो गया, फकातलूहुम, तो वो सहाबा जो थे लश्कर के उन्होंने उनसे लड़ाई की काफरों से, फ़ज़ाहरु अलैहिम, और उन पर अल्लाह के हुक्म से तौफीक से गलबा पा लिया, कामयाबी पा ली, फ़ज़ाहरु अलैहिम, वअसाबु लहुम सबाया, और उनसे बहुत सारा जो है वो उन्होंने ख्वातीन को गिरफ्तार किया, फ़असाबु अपने लिए यानी जंग के दौरान उन लोगों से बहुत ज़्यादा ख्वातीन को हथिया लिया, सबाया ख्वातीन कैदियों को, ख्वातीन कैदी भी उनके हाथ लगी, फकाना नासम नसाबिन नबी सल्लम तहर राजू मिन गशिया नहिन्ना, तो इसके बाद उन्होंने उनको पकड़ तो लिया साहबा ने, लेकिन गोया के लोग जो थे फकाना नासन अल्लाह के नबी सल्लम के साहबा में से मिन साबिन नबी तहर राजू मिन गशिया नहिन्ना मिन अजल अजवाज हिन्ना, उन्होंने इस बात में हर्ज महसूस किया कि हम उनके साथ ताल्लुक कायम करें मियाँ बीवी वाला, यानी सोबत करें उनके साथ, मिन गशिया नहीं ना, उन्होंने इससे हर्ज महसूस किया इसमें। अच्छा जी, मिन अजले अजवाज हिन्ना, उन कैदी ख्वातीन के खामदों की वजह से, क्योंकि वो शादीशुदा थीं और उनके खामद भी वहां मौजूद थे जो लड़ने आए थे, अगरचे उन्हें शिकस्त हो गई, कोई भाग गया कोई मारा गया, तो ये औरतें उनकी उनके हाथ लगी साहबा के, तो उन्होंने उनके साथ सोबत नहीं की, इसलिए कि उनके अजवाज यानी वो शादीशुदा थीं, साहबा ने अपने तौर पर इस अपना इसे एतराज़ किया, क्योंकि उनके मिनाजिल अजवाज इन्ना मिनल मुशरिकीन, मुशरिकों में से उनके खामदों की वजह से कि वो शादीशुदा थीं, तो फ़ानज़ल्लाहु तआला फ़ी ज़ालिक, तो इस बारे में अल्लाह जल्ला शानू ने यह आयात उतारी, वल मुहसनातु मिनन निसा, और इसी तरह जो शादीशुदा ख़वातीन हैं औरतें वो तुम पर हराम हैं, इल्ला मा मलका तैमानुकुम, सवाय इसके जिनके मालक बने तुम्हारे हाथ, तो जिनके जिन औरतों के मालक तुम्हारे हाथ बन गए यानी जो लौंडियाँ बन गई कुफार की लश्कर में से, तो वो तुम्हारे लिए जायज़ हैं, ऐ फहुन्ना लहुम हलालुन, आगे तफसीर की है इसकी, वजाहत की है कि यानी ऐ फहुन्ना लहुम हलालुन कि ये उनके लिए हलाल हैं, उन मुजाहिदीन अहल इस्लाम के लिए जिनके हिस्से में वो आएंगी, इदन कज़त इद्दतुहुन्ना, जब उनकी इद्दत जो है वो पूरी हो जाए, जब उनकी इद्दत पूरी हो जाए तो फिर उनके लिए वो हलाल हैं, रवा मुस्लिम है, मुस्लिम से रवायत किया है, तो इद्दत आपको इल्म है अजीज़ तलबा कि अल्लाह ने ये इद्दत जो रखी है इसमें बड़ी हिकमतें हैं, हर एक के लिए इद्दत है लेकिन किसी में ज़्यादा है किसी में कम है, मतलब खुला लेने वाली जो है उसके लिए इद्दत एक हैज़ है, तो वो सिर्फ इस्तेबराए रहम के लिए, ताकि अगर किसी और की तरफ से कोई बच्चा हो
तो वो इख्तलात ना हो सके नसब में, बिल्कुल क्लियर हो इस्लाम और दीन में ये मामला कि औरत का रहम जो है वो बिल्कुल साफ हो, बिल्कुल क्लियर हो, तब वो आगे किसी दूसरे के साथ मुबाशरत करे ताकि पता चले असब नसब में कोई उस ना हो उस अपना कोई मुगालता ना हो सके और उसमें कोई शकु को शुबात ना पड़ सके। अब ये उनके लिए हदीस जो है बिल्कुल क्लियर है और उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। तो हदीस में जैसा कि मैंने कहा कि उतास ताइफ की जानब एक मकाम था। आगे आते हैं दूसरी फसल है सद बाप की, अल-फसलु सानी मुहर्रमात के बारे में। अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से अन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहा अन तुनकहल मरत वल अम्मतिहा अबिल अम्मत वल अबन अला बिन्त अखीहा बल मरत वला खालतिहा बिल खालत वला बिन्त उख्तिहा ला तुनकहु सुगरा अलल कुबरा वलल कुबरा अलल सुगरा। तो इस माने में मफहूम में पहली हदीस भी गुजर गई है, अब सिर्फ अल्फाज मुख्तलिफ हैं, अल्फाज थोड़े से पेचीदा हो गए हैं। जी अजीज तलबा, ये दूसरी फसल की पहली हदीस अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से पढ़ रहे थे। 3171 अन अबी हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु अन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहा अंतुन कहल मरत वला अम्मतिहा, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया इस चीज से कि निकाह किया जाए अंतुन कहल मरत ऐसी औरत से अला अम्मतिहा उसकी फूफी पर, यानी उसकी फूफी पहले से उसके निकाह में है और फिर उसकी जो भतीजी है फूफी की वो उसके साथ निकाह किया जाए। अबिल अम्मत वला बिनत अखीहा, या ये है कि बिनत अखी जो है भतीजी वो पहले उसके निकाह में है और उसके होते हुए फिर अबिल अम्मा तो फूफी से निकाह किया जाए। इसी तरह वल मरत वला खालतहा, औरत पहले से उसके निकाह में है और उसकी खाला के साथ निकाह किया जाए उसके होते हुए। अबिल खाला तो ला बिनत उख्तहा, या खाला जो है उसे निकाह किया जाए उसकी बांजी के होते हुए। तो आपने फिर आगे वजाहत फरमाई, फिर वही माना मफहूम वही है, अल्फाज मुख्तलिफ हैं। किला तुनका सुगरा अलल कुबरा वलल कुबरा अलल सुगरा, ये कि छोटी यानी भतीजी भांजी उससे निकाह ना किया जाए खाला और फूफी पर, और ना खाला और फूफी पर छोटी के साथ निकाह किया जाए, यानी इसके उल्ट है। तो बहरहाल ये तय हो गया कि फूफी और भतीजी एक साथ एक मर्द के अंडर नहीं रह सकती निकाह में, और ना ही खाला और उसकी भांजी एक साथ एक मर्द के साथ निकाह में रह सकती हैं, जिस तरह के दो बहनों के एक मर्द के यहाँ एक वक्त में जमा करने के लिए जायज नहीं कहा गया कुरान मजीद की रूह से। और ये जैसा कि मैंने पहले कहा है कि कहीं भी कुरान में नहीं लिखा हुआ, ये सिर्फ हदीस में है और इस पर इजमा है उम्मत का। तो इससे मालूम हुआ कि कुरान के अलावा भी हदीस जो है वो पूरा दीन है उसी तरह, और जिस तरह कुरान मजीद के अहकाम पर अमल करना जरूरी है इसी तरह हदीस पर भी अमल करना जरूरी है। और हदीस जो है बहुत सारे ऐसे काम इबादात और अहकामात हैं जो कि सिरे से कुरान में नहीं सिर्फ इशारा है, उनकी सारी तफासील हदीस में है। ठीक हो गया जी। तो ये क्यों जिक्र किया गया, क्योंकि बहुत ही ये करीबी रिश्ते होते हैं, तो जहर है कि ये एक खातून आती है, फितरी मामला है कि एक शौकन पर शौकन आ जाए, तो आप ख्वातीन को खास खास तौर पर इस बात का ज्यादा इदराक है कि वो जितना भी रिश्ता खूनी हो तो ये रिश्ता ऐसा होता है कि इस पर जरूर दिल में एक दूसरे के कदूरत और एक दूसरे के खिलाफ दुश्मनी के असरात शैतान पैदा करता है, इल्ला माशाल्लाह। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे कि कहीं कतअ रहमी ना हो जाए, और जब एक बहन है बहन के होते हुए आपस में जाहिर है कि वो फिर मामला यहाँ तक ही रुकेगा कि वो एक दूसरे से लातअल्लक हो जाएंगी, इसी तरह खाला और बांजी और फूफी और भतीजी वो बड़ा इसी तरह ही होता है जैसे माँ और औलाद का रिश्ता है, तो वो एक दूसरे से नफरत करके एक दूसरे के मुखालिफ दुश्मन बन जाएंगी, इसलिए इसको रोका। अल्लाहु अकबर। आगे हदीस है हमारे पास 3172 बर्रा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है, काला कहते हैं मर्रा भी खाली मेरे मामू मेरे पास से गुजरे अबू बुरदा तब्नु नियारिन, अबू बुरदा बिन नियार और नियार एक ही माना है, अबू बुरदा बिन नियार जो हैं रज़ी अल्लाह अन्हु वो मेरे मामू थे, वो मेरे पास से गुजरे, बर्रा बिन आज़िब कहते हैं
वमाउ लिवाउन, उनके पास एक परचम था झंडा। फकुल तो मैंने कहा इन तजाबू, कहाँ जा रहे हो तुम? वकाला तो कहने लगे बास अनी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि मुझे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा है, इला रजुलिन, ऐसे आदमी की जानब, तजव्वज इमराता अबीहे, कि जिसने अपने बाप की बीवी से निकाह कर लिया है, अपने बाप की बीवी से निकाह यानी जो हुक्मन माँ थी उसके साथ निकाह कर लिया है। वो दूसरी होगी ना कोई बीवी, अपनी उसकी सगी माँ नहीं होगी, लेकिन वो भी दूसरी माँ बीवी भी जिसके साथ बाप जो है वो शादी के बाद निकाह के बाद उसके साथ सोबत कर लेता है और मुजामत हो जाती है, तो उसके बाद वो उसकी हकीकी माँ की तरह हो जाती है, उसके साथ निकाह हराम हो जाता है अबदी। तजव्वजा इमराता अभी है कि उस शख्स ने तो यहाँ जुरत की कि अपने बाप की जो बीवी थी उसके साथ उसने निकाह कर लिया है, आती ये बिरा से ही, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे भेजा इसलिए कि मैं उसका सर कलम करके ले आऊँ। रवायत तिर्मिजी व अबू दाऊद वफी रिवायत, इमाम तिर्मिजी इमाम अबू दाऊद ने उसकी रिवायत किया, वफी रिवायत, एक रिवायत में ये अल्फाज हैं लहू, हाँ जी अबू दाऊद के ही, वलिनसाई वबन माजा व दारमी, फामरानी, ये अल्फाज हैं कि उसमें ये अल्फाज हैं, फामरानी नदर बनों का, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे झंडा देकर भेजा है और मुझे हुक्म दिया है कि मैं उसकी गर्दन मार दूँ, वाखुजा मालहू, और उसका माल भी सारा कब्जा करके ले आऊँ। वफी हादी रिवाया कौला, और इस रिवायत में सिर्फ इतना फ़र्क है कि काला अम्मी बदला खाली, के जो खालू थे बर्रा बिन आज़िब के, हाँ वो काला मर्रा भी खाली, यानी बजाय अम्मी, यानी खाली के बजाय अम्मी के अल्फाज हैं, जिसमें ये अल्फाज हैं वन बला हदीस के शुरू में, वन बर्रा बिन आज़िब काला मर्रा भी अम्मी, बजाय खाली के, कि मेरे चचा जो हैं वो मेरे पास से गुजरे, अबू बुरदा बिन नियार, ना कि मेरे मामू। तो इतना इख्तलाफ है इस रवायत में और उस रवायत में, बाकी जो अल्फाज हैं मफहूम हैं वो वही है। तो 3172 इस हदीस की सनद सही है, ठीक है, और हदीस में लिवाउन का मतलब झंडा है, परचम, तो ये झंडा बतौर अलामत के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको दिया अपनी तरफ से, ताकि जो वो काम कर रहे हैं उसमें कोई रुकावट ना बने और सब कहें कि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नियाबत है और वो आपकी तरफ से ही आए हैं इसका सर काटने के लिए। ठीक हो गया, आगे है 3173। उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा उम्मुल मोमिनीन से कालत कहती हैं, काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला युहर्रमु मिनर रदाए इल्ला मा फतकल अमआ फिस्सदी वकान कबल अलफिताम। हाँ जी, उम्मे सलमा रजी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ला युहर्रमु मिनर रदाए, नहीं हुरमत साबित करती रजात से, नहीं हुरमत साबित होती रजात से, या हुरमत साबित करती रजात से, या वो रजात बायस हुरमत है, इल्ला मा फतकल अमआ, जो के मा फतकल अमआ फिल फिसदी, जो के बराए रास्त छातियों से दूध पिए, मा फतकल अमआ फिसदी, छाती से बराए रास्त दूध पिए, और फतकल अमआ, और करिए कि वो फतकल अमआ अमआ अंतड़िया, फतह का खोल दे, फुला दे, जो फुला दे या खोल दे अंतड़ियों को, और वो भी दूध पिलाना, फिसद ये बराए रास्त औरत की छाती से, ठीक है जी। वकाना कबल अल्फिताम, और ये वक़्त भी कौन सा हो कि ये रजात जो कि पिला रही है दूध औरत अपनी छाती से, ये दूध छुड़ाने से पहले पहले हो, यानी वो 2 साल की उम्र है उससे पहले पहले, तो ये मायू, तो यही हुरमत साबित करेगी, उसके अलावा नहीं। मुराद वही है जो पहली हदीसों में है कि इन्नम रज़ात मिन अल मजाअ, कि भूख मिटा दे, तो जो बच्चा है उसकी अंतड़ियों को यानी उसके मेदे को भर दे दूध, जो है उसकी जो प्यास है वो खत्म, भूख मिट जाए, ये भी माना है, और इसी तरह अंतड़ियों को फुला दे, अंतड़ियां खोल दे, ठीक है जी। तो इस तरीके से ये बराह रास्ते इस हदीस में ये रहनुमाई है, और हो भी दूध पिलाना जो है वो 2 साल बच्चे की उम्र से पहले पहले, ये हदीस सही है अजीज तलाबा,
और हदीस में लफ्ज़ अल-खिताम से मुराद दूध छुड़ाना है, और बज़ाहिर ये हदीस भी जमहूर अहले इल्म की दलील है कि रज़ात कबीर दुरुस्त नहीं, मगर इसका अहले हदीस के यहाँ जवाब कबल अज़ीम उतर चुका है। जमहूर और अनाफ के यहाँ ये हदीस जो है ये उनकी दलील बनती है, लेकिन इसमें तो अब इख्तलाफ ही नहीं था, वो पहले हमने जमा कर तो तस्बीक दे दी थी अहले हदीस के साथ ये हदीस और वो हदीस, कि यहाँ सारी की सारी हदीसें जो हैं जो रज़ात साबित करती हैं 2 साल से पहले पहले, वो रज़ात है जिससे रिश्ते बिल्कुल हराम हो जाते हैं और निकाह भी नहीं हो सकता, जबकि 2 साल के बाद जो दूध पिलाएगी औरत वो ज़रूरत के तहत मजबूरी के तहत पिलाएगी, वक्ती मजबूरी कि वो मेरे साथ आ जा ले घर में, खादम है मसलन, मुश्किल है उसका ठहरना, हर वक्त पर्दे में औरत का रहना, उससे काम लेना है, और दूसरा ये है कि उससे पर्दा भी ना वो करे, तो सिर्फ 7 तक उसके लिए इजाज़त है दूध पिलाने से, तो इसमें इख्तलाफ नहीं रहता। अच्छा जी, आगे दीस है हमारी 3174, और ये गालबन हमारे आज के लेसन की आखिरी हदीस है, लास्ट वन। हज्जाज इब्ने हज्जाज अल असलमी अन अबीये, हज्जाज बिन हज्जाज असलमी अपने बाप से रिवायत करते हैं, वालिद से, हज्जाज बिन हज्जाज अल असलमी, हज्जाज असलमी से रिवायत करते हैं हज्जाज अपने वालिद से, अन्नहु काल के वो उन्होंने कहा यानी हज्जाज असलमी ने रजी अल्लाह तआला अन्हु, या रसूलल्लाह अल्लाह के रसूल, मा युज़हिबुन्नी मज़िम्मत अर्रज़ा, कि कौन सा अमल है जो कि जिसको करने से मेरी जानब से हक़ रज़ात जो है वो अदा हो जाता है, मा युज़हिबुन्नी कौन सा अमल ले जाता है मुझसे मज़िम्मत अर्रज़ा, रज़ात का हक, क्या मतलब कि मैं कौन सा अमल करूँ कि जिससे मैं अपनी रज़ाई माँ का हक अदा कर सकूँ, क्योंकि वो भी तो माँ की तरह हो जाती है ना, सगी माँ की तरह, जो रज़ाई माँ है उसने भी दूध पिलाया है, सिर्फ इतना कि जना नहीं। तो फ़कार आपने फरमाया गुर्रतुन अब्दुन औ अमतुन, कि रज़ाई माँ को एक ग़ुलाम दे दो या एक लौंडी दे दो, रज़ाई माँ को एक ग़ुलाम दे दो या लौंडी दे दो, ताकि वो भी उसकी खिदमत करे जिस तरह उसने तुझे दूध पिलाने में अपना फटीक जो है वो बर्दाश्त की और मेहनत की और फिर उसने ये सब कुछ बर्दाश्त किया। रवा तिरमिज़ी अबू दाऊद व नसाई व दारमी, इमाम तिरमिज़ी, इमाम अबू दाऊद, इमाम नसाई, इमाम दारमी ने इसको हदीस को अपनी अपनी किताबों में रवायत किया है। तो अजीज़ तलबा, एक तो ये है ना कि रज़ात साबित करने के लिए कोई अपनी औलाद बनाने के लिए कोई औरत जो है उसको दूध किसी को पिला दे, बच्ची बच्चे को 2 साल से पहले पहले, और ये एक था कि आम रवाज था अहले अरब में, आज तो ख़त्म हो गया ये, कि अरब जो हैं वो अपने छोटे बच्चों को बाकायदा भेज दिया करते थे जो बाहर की आबो हवा उनको सख्त जान बनाने के लिए, तंदुरुस्त तवाना रखने के लिए, बाहर की आबो हवा जंगली, कि वो बाहर का दूध पिए और बाहर की जो खवातीन हैं वो दूध पिलाती थी बाकायदा और उस पर अजर उजरत लेती थी, जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई माएँ थी। तो ये आम था मामला, तो इसलिए उस वक़्त जो साहबी हैं उन्होंने पूछा कि उनकी भी कोई माँ होगी रज़ाई, तो चाहते होंगे कि मैं उनकी खिदमत करूँ, तो वो आए होंगे अल्लाह के रसूल के पास और उन्होंने कहा कि क्या कौन सा अमल है कि मैं उनके साथ करूँ खिदमत उनकी, अपनी वालिदा की जो रज़ाई है कि हक अदा हो जाए। तो आपने फरमाया कि बस कोई गुलाम या कोई लौंडी, उस वक्त इसकी बड़ी अहमियत होगी, गुलाम और लौंडी का बड़ा रवाज था खादमों का, और वो काम करते थे, खिदमत करते थे, तो अपनी औलाद ना भी हो तो वो खिदमत करते हैं फिर उसकी वजह जगह पर। तो मज़िम्मत रज़ा, रज़ाए मज़िम्मत रज़ाए को अंडरलाइन कीजिए, इसका माना है हक के रज़ात, रज़ात का हक। तो इसी के साथ ही अज़ीज़ तलबा, आज का ये हमारा सबक जो है अपने इख्तिताम को पहुँचा अल्लाह की तौफीक से, और हाजा मा इंदी वल्लाहु अला वालम बिस्सवाब वा इलल लिका, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।